टिनाइटस की जो प्रॉब्लम्स हैं, जो सफ़रर हैं, वो इसको जानते हैं, जो भुक्तभोगी हैं समझ सकते हैं कि कितनी कष्टकारी होती है। हर वक्त कान में जैसे पंखा चल रहा है, साँसाँ हो रही है, झिंगुर बोल रहा है, सीटी की आवाज़ आ रही है और तरह तरह की आवाज़ें। इरिटेटिव साउंड्स जो 24 घंटे डिस्टर्ब करती हैं। और फिर इसकी जो बहुत इसके एडवांस स्टेज है तो फिर तो भगवान मालिक है उसका। मगर मैं इसको कहता हूँ, देखिए कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अल्टरनेटिव थेरेपीज़ हैं जहाँ पे थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल सकता है आदमी को। तो मैंने बहुत सारे इसके वीडियोस भी दिए हैं। मैंने जैसे चाय का प्याला पी रहा हूँ तो मैंने देखा था कि कान पे मैं गरम गरम लगाता हूँ तो थोड़ा सा रिलीफ मिलता है। मैंने ऐसे हाथ का रस सेका तो मुझे रिलीफ मिला। तो छोटी छोटी सी टिप्स जो आदमी खुद डेवलप करता है ना। बाकी तो इसके बहुत सारे एडवांस तरीके हैं। और फिर आपको पता है कि मेडिकल साइंस में अगर फिर डॉक्टर्स जब जवाब देने लगती है मेडिसिन, तो फिर वो कहती हैं कि साउंड थेरेपी में जाओ। और साउंड थेरेपी में जो रिलीवर हैं, जो टिनिटस साउंड रिलीवर इक्विपमेंट्स हैं, वो फिर उनकी कंडीशन वही होती है कि एक सर्टेन एक फ्रीक्वेंसी पे उसको एडजस्ट किया जाता है और कान की जो टिनिटस की जो फ्रीक्वेंसी है उससे उसको मैच करा के वो साउंड को कहीं ना कहीं क्लैश करके उसको न्यूट्रलाइज़ किया जाता है। तो वो चीज़ें तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे झरनों की आवाज़ सुनाई देती है, बहुत सारी पानी की ड्रॉप्स की गिरती आवाज़ सुनाई देती है, बहुत सारी सिंथेसाइज़र से आवाज़ निकालते हैं तरह तरह की, जो टिनिटस रिलीफ में काम करती है। मगर बहुत सारे लोग वो इंस्ट्रूमेंट्स या बहुत सारी चीज़ें मुहैया नहीं करा सकते, कॉस्टली अफेयर्स हैं। उनके लिए मैंने देखा, देखिए मैंने बहुत सारी चीज़ें अडॉप्ट करी। मैंने देखा जो मुझे पहले सबसे पहले मुझे जो स्ट्राइक करते हैं यहाँ पर्टिकुलर, उसका वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर जो कुछ पॉइंट्स हैं वो पॉइंट्स में मैंने देखे थे, वो पॉइंट्स तो बाहर हैं, आउटर सरफेस में हैं। उन पॉइंट्स पे अंदर तक कैसे पेनिट्रेट किया जाए वो भी मैंने वीडियो दिया था। तो अगर आप वो वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो आप देख लेंगे कि उस पॉइंट पे हिट करने के लिए बड़े अच्छे तरीके से धुए वाले। तो इस तरीके की चीज़ें मैं डेवलप करता रहता हूँ। अब मुझे क्योंकि बताया ना सफ़रर हूँ मैं खुद, मैं भुक्तभोगी इस चीज़ का। तो मैंने देखा कुछ दिनों से, जैसे एक मैंने देखा कि जो भ्रमर जो नाद करते हैं, तो भ्रमर नाद में देखते हैं कि षट चक्रों में आप देखते होंगे कि नाभि से लेके यानी कि मूलाधार से लेके सहस्रार तक जो एक नाद होता है, जो गुंजन होता है, उस गुंजन को जो उसका फल है वो तो एक नाद जो करेंगे उसी को पता चलेगा। मगर अगर उस नाद को प्रॉपरली आप करते हैं, देखिए जैसे जो तरीका है उसका, जैसे ये सब बंद कर लिया, मुँह नाक कान नाक जिस तरीके से करते हैं, ठीक है ना, उसके तरीके जो भी हैं। एक मिनट से ज़्यादा कर लेता हूँ मैं, अपना अभ्यास की बात है। तो इसमें क्या हो रहा है, देखिए हमें पूरे का पूरा नाभि से लेकर अनादि चक्र तक गुंजन हो रहा है, एक नाद हो रहा है। मगर इसको थोड़ा सा एमेंड किया मैंने अपने तरीके से, है ना। आपको हो सकता है लाभ मिले ना मिले, मैं बार बार कहता हूँ कि अपने रिस्क पे, अपने जो फिजिकल मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स हैं उनकी एडवाइस के बिना कोई काम मत कीजिए। इसको हिट करना है इस पर्टिकुलर जोन में, जो हमारा जहाँ चोट करनी है वहाँ चोट किस तरह करी जाए। तो उसको मैंने इससे जोड़ा और मैंने देखा कि मुझे बड़ा आराम मिला। मैंने बताया ना, कोई चीज़ करते हैं तो हफ्ते 10 दिन 15 दिन मुझे बड़ा रिलीफ मिलता है। उसके बाद में काहली से या आलसवश या लेथर्जी में छोड़ देता हूँ तो फिर प्रॉब्लम होने लगती है। जैसे इस समय भी सुबह मॉर्निंग में मैंने किया तो मैंने कहा चलो मैं बताता हूँ लोगों को। अभी इस समय थोड़ा सा रिलैक्सड है, बड़ा अच्छा लग रहा है, कूल फील हो रहा है। तो वो क्या तरीका है, देखिए नाद तो वही है, इसमें करना क्या है, जितनी देर तक आप कर सकते हैं दोनों कानों में, जो वैक्यूम को मैंने बताया था कि कान में वैक्यूम करके फट की आवाज़ निकालने वाला, ये बता दूं आपको कि 10 15 20 ट्रिक्स हैं जो जगह जगह आपको घूम फिर के वही दिखाई देती रहती हैं। मगर आज तक किसी ने ये नहीं बताया होगा कि अंदर कैसे हिट करें। गोपाल राजू मोटिवेशनल वीडियोस में वो चीज़ मिली होंगी, जैसे मैंने पॉइंट्स बताए थे। तो पॉइंट्स सब जानते हैं, कान के पास के जो पॉइंट्स हैं इनको एक्यूप्रेशर करना है, मगर उन पॉइंट्स तक पहुंचा कैसे जाए, आउटर सरफेस से निकल के इनर सरफेस पे, और इनर सरफेस पे भी जो इनर मोस्ट सरफेस है वहाँ तक कैसे हिट किया जाए, वो मैंने वीडियो दिया था, डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। अब देखिए जैसे नाद का है, नाद का मैंने बताया ना, जैसे भ्रमर प्राणायाम करते हैं इस तरीके से करना है नाद। और नाद ऐसे करना है कि जो आपकी जो साउंड है वो केवल और केवल इसी जोन पे ही हिट करती रहे।
तो उसका तरीका बता देता हूँ और कैसे महसूस होगा कि यहाँ हिट कर रही है आपको। तो सबसे अच्छा तरीका देखिए, जैसे मैं बताता हूँ, मैंने कान अपने बंद कर लिए, इसको हल्के से प्रेस किया जेंटली, और फिर इसको प्रेस करते रहिए, दबाते रहिए, हल्का बाहर छोड़ते रहिए। एक ऐसी ऑप्टिमम पॉइंट पे पहुंचना है, जैसे मैं कर रहा हूँ। मैं कान को रिलैक्स कर रहा हूँ, रिलीज़ कर रहा हूँ जो वैक्यूम है, और थोड़ा सा प्रेस करके उसमें वैक्यूम क्रिएट कर रहा हूँ। इस तरीके हल्के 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 ये, तो जो सारी के सारी नाद हो रहा है और यही हो रहा है। और उसकी पहचान कैसे होगी? कान में गुदगुदी होने लगेगी, होता ना, सुरसुरी गुदगुदी से होने लगेगी, वो गुदगुदी करनी है। और अगर ये गुदगुदी होने लगी ना, तो आप देखेंगे कि टेनिटस में आपको इमीडिएटली रिलीफ मिलने लगा। अब जैसे किया आपने, उसको करना क्या है, मेरे कान में गुदगुदी हुई, तो गुदगुदी होने के बाद में खुजाना किस तरीके से है? खुजाना, इसको दोनों कानों में उंगली डाल ली और ऐसे टू एंड फ्रो, टू और अप एंड डाउन, इस तरीके, ये जैसे है ना। एक तो होता है ऐसे कान में खुजली करी, और एक करा ऐसे टू एंड फ्रो, अप एंड डाउन, इस तरीके। जेंटली नाखून काट लीजिए, बहुत जेंटली करना है, बहुत फोर्सली नहीं कि आप उंगली घुसा दें, बिल्कुल इस तरीके से। और फिर अपने वही तरीके जो सब देखते हैं, प्रेशर करना, ये करना, यहाँ इसमें वो करना, सब चीज़ें वो सब जानते हैं, सारी चीज़ें वो करिए। देखिए ये नाद इस तरीके से अगर आपने कर लिया और इस तरीके से गुदगुदी होने लगी, कान में लगेगा आपको गुदगुदी इस पर्टिकुलर पॉइंट से। उसका तरीका वही है, जैसे हल्के से प्रेस किया, उसको छोड़ा, दबाया, प्रेस किया, तो एक ऐसा एक ऑप्टिमम पॉइंट आ जाएगा जहाँ पे मैक्सिमम कान में गुदगुदी होने लगी। तो इसका मतलब वो जो आपकी जो हमिंग हो रही है, वो हमिंग आपकी चोट कर रही है। और वो चोट जब होगी, जब वो फ्रीक्वेंसी आपकी नाद की और जो फ्रीक्वेंसी आपकी जो टिनिटस की जो साउंड की जो वेव्स चलती हैं, है ना, उनके जो भी कर्व बोलें, साइन कर्व बोलें, कॉस्मिक कॉस कर्व बोलें, जो भी कर्व बोलें, उन कर्व से जब वो मैच कर जाएगी और जब वो वहाँ पे उसको उनका जब आपस में लड़ाई होगी एक दूसरे की, तो वो न्यूट्रलाइज हो जाएगी। यही सिद्धांत है साउंड थेरेपी का, मैं समझता हूँ। और साउंड थेरेपी में जो साउंड जो डिवाइसेस इक्विपमेंट्स आते हैं, उनका भी फंक्शन होता है। देखिए डिस्क्रिप्शन में चले जाइए। और एक बार फिर बार कह रहा हूँ, देखिए अपने जो फिजिशियन हैं, हेल्थ मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स हैं आपके, उनकी एडवाइस ज़रूर ले लें, क्योंकि देखिए इन चीज़ों में नुकसान मैं नहीं समझता कहीं होता है। अब देखिए जैसे पर्टिकुलर पॉइंट है ये वाला, अब जैसे यहाँ पे मैंने गड्ढे का बताया था दबाने का, तो इसको यहाँ पे अब देखिए यहाँ मेरी खुजली होने लगी है। तो यहाँ पे बोन में अगर आप एक्यूप्रेशर करेंगे, एक्यूप्रेशर कभी दबाते नहीं हैं, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से किया जाता है। तो अगर आप गुदगुदी हो रही है यहाँ पे अभी, तो आपको और रिलैक्स, तो ये जो पॉइंट्स अगर पकड़ लिए, देखिए आदमी का एनाटॉमी ज़रूरी नहीं कि जो मेरा एनाटॉमी है वो ये आपका एनाटॉमी हो, ये और 10 लोगों का हो। जिस चीज़ से मुझे रिलीफ मिल रहा है, ज़रूरी नहीं कि आपको भी रिलीफ मिले, ठीक है ना। एक मेडिसिन है 10 को ठीक भी कर रही है, 10 के वो उनको एडवर्स रिजल्ट्स भी दे रही है, 10 के वो के लिए न्यूट्रल भी है, और 10 के लिए बहुत डैमेज भी कर रही है। तो वही तरीका इसमें है, इस तरीके से सोचिए। मगर जो मैंने 2-3-4 चीज़ें बताई, ये हमिंग वाला मुझे अच्छा लगा, स्ट्राइक वाला मुझे अच्छा लगा, वो जो पॉइंट्स मैंने इंटरनली करे थे वो मुझे अच्छे लगे। तो टिनिटस रिलीफ के लिए मैं समझता हूँ इसको आप ट्राई कर सकते हैं अपने एक्सपर्ट से पूछ के, अपने रिस्क पे। ये भी मैं बार कह रहा हूँ, क्योंकि मैं अभी किसी का मैसेज देखेंगे तो उन्होंने कहा सर मैंने ये आवाज़ निकाली तो मेरे कान में प्रॉब्लम होने लगी। मैंने कहा भैया हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ, मेरे बाप की तौबा, तुम मेरे कोई भी चीज़ मत देखो, ना मुझे फॉलो करो। मैं तो भैया वो दे रहा हूँ जिससे मुझे रिलीफ मिल रहा है। मगर मैं बार कहता हूँ मुझे रिलीफ मिला, ये तीसरे को रिलीफ मिला, ज़रूरी नहीं कि आपको भी रिलीफ मिले। वो भाग्य और कर्म वाला सिद्धांत गीता का मैं फॉलोअर हूँ, उसको मैं ज़रूर मानता हूँ। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू, थैंक्स फॉर हियरिंग गोपालाजी। अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, फॉरवर्ड करें, नोटिफिकेशन बेल में प्लीज़ ज़रूर क्लिक कर दिया करें, रेगुलर अपडेट्स मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन में देख ज़रूर लीजिएगा प्लीज़, और भी बहुत सारे आपको टेनिटस के वीडियोज़ मिलते चले जाएंगे। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू, थैंक्स फॉर हियरिंग गोपालाजी।